আচ্ছা তাহলে অঙ্কটা কি ছিল cos ইনভার্স এটা হচ্ছে ভেরিয়েবল ডিফারেনশিয়াল ইকুয়েশনের সাবস্টিটিউশনের মোস্ট ইম্পর্টেন্ট অঙ্ক এই অঙ্কটা ঠিক আছে cos ইনভার্স dy dx = x + y কি করলাম আমরা ভালো করে দেখ cos ইনভার্স এর কমাশে পাঠিয়ে দিলাম মানে dy dx = cos of x + y ঠিক আছে এবার x + y টাকে আমরা এটাই তো প্রবলেম ক্রিয়েট করছে x + y টাকে আমরা z করব ঠিক আছে x plus y টাকে z হচ্ছে তাহলে বোথ সাইড x এর রেসপেক্টে ডিফারেন্সিয়েট করছে তাহলে x এর রেসপেক্টে x এর ডিফারেন্সিয়েট 1 হয় y কে x এর রেসপেক্টে ডিফারেন্সিয়েট করলে dy dx হয় z কে x এর রেসপেক্টে ডিফারেন্সিয়েট করলে dz dx হয় এখান থেকে আমরা dy dx টাকে আলাদা করে বার করছি মানে dy dx এর ভ্যালু কত হচ্ছে dz dx - 1 এবার এই যে ইকুয়েশন না ইকুয়েশনের লেট সাপোজ নাম দে ইকুয়েশন 1 ঠিক আছে তাহলে এই যে ইকুয়েশন 1 এই ইকুয়েশন 1 এ এই যে dy dx এর ভ্যালুটা পেলি ঠিক আছে ये जो dx dy का वैल्यू निकला है ठीक है ये dy dx का वैल्यू आप यहां पे बिठा दो ठीक है बिठा दो तो बिठाने से क्या होगा तो dy dx का जो वैल्यू है dz dx - 1 ये यहां पे बैठ जाएगा और cos x + y और x + y की जगह पे क्या बिठाएंगे z बिठाएंगे फिर टाइम आएगा वेरिएबल सेपरेशन का माइनस वन इधर पहुंचा दो तो क्या होगा वन ठीक है dz dx = 1 + cos z इतना भी खराब हिंदी नहीं बोल रहा हंस क्यों रहे हो dz dx = 1 + cos z हो गया ये बात देख 1 + cos z 1 + cos z 1 + cos z 1 + cos z के नीचे दबाচ্ছি dx টাকে উপরে তুলছি বোথ সাইডে ইন্টিগ্রেট দিচ্ছি 1 plus cos z এর কনজুগেট মানে 1 minus cos z দিয়ে উপর নিচে মাল্টিপ্লাই করছি তাহলে কত হচ্ছে নিচে 1 minus cos square z হচ্ছে নিচে 1 minus cos square z হচ্ছে তো বল হবে কি হবে 1 minus cos square z মানে sin square z আর উপরে 1 minus cos z আর ইন্টিগ্রেশন dx এবার ইন্ডিভিজুয়াল কর এটা বাই এটা এটা বাই এটা করলে কত হচ্ছে cos x square z এটা করলে কত হবে cos cot z ইন্ডিকেশন দিয়েছে এটা অবধি হয়েছে না হয়নি প্লাস সি গুলো কি তিন দিকে কিন্তু মানে একটা না না লাস্টে ইন্ডিকেশন পড়ে লাস্টে প্লাস সি আর এক্স এর সাথে এক্স একদম লাস্টে এ পাশে প্লাস সি তো তুই যতবারই কনস্ট্যান্ট দিস আলটিমেটলি সিগটা তো মিলে একটা কনস্ট্যান্ট তৈরি হয় না বলো বুঝা গেল কি জানো না দাদা এই সরি দাদা বুঝ দিদি বুঝবো বুঝবো কি বুঝবো না আচ্ছা এবার পার্টিকুলার সলিউশন না মান বলে আচ্ছা এবার এখানে একটা দ্বিমত আছে দ্বিমত মানে হচ্ছে অনেকে এই অবধি করে ছেড়ে দেয় অনেকে এটাকে একটু কায়দা করতে পছন্দ ইন্টিগ্রাল করছে জেড তো বসাবই লোকে এখানে জেড এর জায়গায় সাবস্টিটিউশন করে ছেড়ে দেয় অনেকে আবার এটাকে একটু কায়দা করে দেখতে পছন্দ করে মানে মানে আমি আমি দেখি দিই মাইনাস সাইন কট মানে কি কস বাই সাইন কো মাইনাস কট জেড বাই সাইন জেড প্লাস ওয়ান বাই সাইন জেড এক্স প্লাস সি এলসিএম করলে কত হবে সাইন জেড মাইনাস কট জেড প্লাস ওয়ান এটা কি হলো কি কট কেন লিখছি কস লিখবো ঠিক আছে x প্লাস 1 x প্লাস c ঠিক আছে বল এই অবধি বোঝা গেছে না যাই এবার 1 মাইনাস cos z মানে আবার কি 2 sin স্কয়ার z বাই 2 বললাম না অনেকে একটু কায়দা দেখতে পছন্দ করে আবার sin z কি ফর্মুলা আছে না 2 sin থিটা cos থিটা sin থিটা ফর্মুলা তাহলে 2 sin z বাই 2 cos z বাই 2 is equal to x plus c কিন্তু ক্যান্সেল আউট হয়ে গেল z
sin z by 2 sin z by 2 চলে গেল sin by cos কত হবে tan z by 2 tan z by 2 x plus c z কাকে ধরেছিলাম x plus y তাহলে এখানে z এর জায়গায় ভ্যালু দাও সি দাও x plus y by 2 x plus c এটা কি রিকোয়ার করতে হবে জেনারেল সলিউশন তাহলে দেখতে কত সুন্দর হলো হ্যাঁ তারপর অনেক ঠান্ডা হলো ওইটা ওইটা দেখো ওইটা ঠান্ডা ঠান্ডা লাগে নাকি দেখতে ক্যালকুলেশন তো অনেক ঠান্ডা লাগছে দেখতে না বাবা homogeneous এর টাইপটা দেখতে কিছুটা আমি বলছি ফাংশনটা দেখতে কিছুটা ওই y dx = f of y by x প্যাটার্ন এ নিয়ে প্রচুর থিওরি আছে প্রচুর গ্যাজানো আছে বইয়ে আমি সেই গ্যাজানোর জায়গায় যাচ্ছি না আমি জাস্ট প্যাটার্নটা দেখাচ্ছি অঙ্কটাকে দেখাচ্ছি এবং হাউ টু সলভ দ্য ম্যাথামেটিক্স ঠিক আছে সেটা বলবো যাতে তোমাদের কাছে ইজি মনে হয় ঠিক আছে বেকার জিনিসটাকে লেন্দি করে হেটিয়ে লাভ নেই কোনো ঠিক আছে আমি স্ট্রেট ফরওয়ার্ডে চলে আসছি অঙ্কতে ঠিক আছে দেখো এতক্ষণ আমরা সাবস্টিটিউশন দেখলাম এর আগে দেখলাম ভেরিয়েবল সেপারেশনের অনেকগুলো টাইপ পার্টিকুলার সলিউশন আর জেনারেল সলিউশন এবার আমরা যেটা দেখব সেটা হচ্ছে যে হোমোজিনিয়াস টাইপ যদি ফাংশনটা দেখতে এরকম হয় শোনো আমার কথা ফাংশনটা দেখতে এরকম হয় ওয়াই বাই এক্স প্যাটার্নে থাকে হোমোজিনিয়াস টাইপ ঠিক আছে উপরে দেখো y by x প্যাটার্নে থাকে দেখতে তাহলে সেই ধরনের অঙ্কগুলোকে কি করে ডিল করব তার মধ্যেও আছে আবার পার্টিকুলার সলিউশন জেনারেল সলিউশন ঠিক আছে সেই অঙ্কগুলোকে কি করে ডিল করব সেটা আমরা আজকে শিখব হোমোজিনিয়াস টাইপ ঠিক আছে হোমোজিনিয়াস স্পেলিং লিখো কি হোমোজিনিয়াস স্পেলিং ভুলে গেছি হোমোজিনিয়াস হোমোজিনিয়াস ঠিক আছে আচ্ছা তো একটা অঙ্ক ভালো দেখে একটা অঙ্ক দেখাচ্ছি আমি দেখো সলভ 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 তাহলে এই যে টাইপটা দেখতে পাচ্ছ x dy dx = y plus x tan of y by x ঠিক আছে যেখানে বলেছে গিভেন y = pi by 2 and x = 1 তাহলে এই যে টাইপটা বেসিক্যালি হচ্ছে হোমোজিনিয়াস টাইপ দেখো ডিফারেনশিয়াল ইকুয়েশনে তোমরা তো আমি সে বুক আসছি আমি সেটা কী করে বুঝবে সেটাতে আসছি দেখো হোমোজিনিয়াস টাইপে প্রথমত তোমরা দেখো ডিফারেনশিয়াল ইকুয়েশনে কী কী করেছো ডিফারেনশিয়াল ইকুয়েশনে এক হচ্ছে করেছো হচ্ছে তোমাদের ভেরিয়েবল সেপারেশন সবার প্রথমে তারপরে করেছো কি সাবস্টিটিউশন দেন এখন চলে আসছে হচ্ছে হোমোজিনিয়াস এখন ব্যাপারটা হচ্ছে ভেরিয়েবল সেপারেশন দেখলেই চিনে যাবে ওখানে কোনো ঝামেলা নেই ভেরিয়েবলকে সেপারেট করে দিলে ইন্ডিকেট করে দিলে হয়ে গেল গল্প শেষ যেটা জেনারেল সলিউশনের ক্ষেত্রেও হোক আর পার্টিকুলার সলিউশনের ক্ষেত্রেও হোক যাই হোক কিন্তু সাবস্টিটিউশনও চিনে যাবে ঠিক আছে এবার সাবস্টিটিউশন আয়েগা তো পেচান হোগে না আব গাড়ি হ্যাঁ হোমোজিনিয়াস কা হোমোজিনিয়াস মানে মে ক্যা ক্যা বলা কে দি লোগা জো ফাংশন হে ও এসে এসে দিখাই পড়েগা अब यहाँ से कैसे पता चलेगा देखो ये वाला जो कंडीशन है इसको हटा देते ये वाला जो कंडीशन है इसको हटा देते देखो अभी देखो फंक्शन ऑफ y बाई x इस पैटर्न में आएगा अभी बोथ साइड में अगर हम लोग x से डिवीजन करेंगे तो देखो क्या आएगा dy बाई डी एक्स इज इक्वल टू y बाई x प्लस x बाई x क्या होगा वन होगा मतलब tan ऑफ y बाई x देखो इस वाले जो पूरा पोर्शन एक y by x पैटर्न में है ना बोलो dy by dx is equal to y by x plus tan of y by x मतलब यहाँ पे जो भी है वो पूरा ही y by x पैटर्न का ही तो है मतलब ये वाले कंडीशन में आ रहा है तभी हम लोगों का दिमाग चमकेगा क्या चमकेगा ये होमोजीनियस फॉर्म में समझ में आया यहाँ तक समझ में आया कि नहीं बोलो यहाँ तक समझ में आया अच्छा तो अभी देखो
राइट साइड में ये जो पैटर्न है ये क्या है, एक वाई बाई एक्स पैटर्न में आएगा, तो ये होमोजीनियस पैटर्न में क्या आ जा रहा है। अब हम लोगों को समझना पड़ेगा कि होमोजीनियस पैटर्न तो जब देखेंगे तो कैसे हम लोग डील करेंगे। देखो बहुत आसान है, बहुत आसान है, एकदम भी आसान है, कुछ कुछ प्रॉब्लमेटिक नहीं। देखो मेरे नज़रिए से देखो मैं कैसे सोच रहा हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल वाई बाई एक्स को हम लोग वी पकड़ लेंगे। देखो बहुत सिंपल है, लेट y by x is equals to v आ गया, पकड़ लिए। स्टेप बाई स्टेप समझो, ये एक फर्स्ट स्टेप है। फिर यहाँ पे ध्यान दो, y is equals to x को अगर क्रॉस गुणा करोगे तो क्या आएगा, vx। फिर बोथ साइड में x के रिस्पेक्ट पे डेरिवेटिव करेंगे तो ठीक है, तो x के रिस्पेक्ट पे डेरिवेटिव करेंगे इसका मतलब क्या होगा, dy by dx u v रूल अप्लाई होगा, v स्टॉप रहेगा, x का डेरिवेटिव 1 प्लस x स्टॉप रहेगा, v का डेरिवेटिव dv by dx हो गया। इसका मतलब dy dx का जो वैल्यू है वो क्या बन गया, v प्लस x dv dx हो गया कि नहीं, v प्लस x dv dx हो गया कि नहीं। अब यहां पे जो dy dx है, dy dx का वैल्यू तो ये है, यहां पे dy dx का वैल्यू, इसको अगर इक्वेशन 1 मान दो तो इक्वेशन 1 में dy dx का वैल्यू हम लोग बिठा देंगे, उससे क्या होगा, वेरिएबल सेपरेशन में हम लोगों को आसानी होगा। वेरिएबल सेपरेशन देखो हर जगह है, लेकिन उससे पहले हम लोग वेरिएबल सेपरेशन को लाने के लिए ये सब कायदा कर रहे हैं, कहीं पे सब्स्टिट्यूशन लगा रहे हैं, कहीं पे होमोजीनियस लगा रहे हैं, ठीक है। मेरी बात को समझ पा रहे हो, जब नहीं पा रहे कोई दिक्कत, तभी हम लोग क्या करेंगे, dy dx का जो वैल्यू है वो इक्वेशन 1 में बिठाएंगे, इक्वेशन 1 ये है। अब बोलो dy dx का वैल्यू क्या है, ये है। और हमेशा आप देखोगे, हमेशा आप देखोगे कि जो भी ये पैटर्न है, जो भी होमोजीनियस पैटर्न में आएगा dy dx का वैल्यू हमेशा यही होगा, हमेशा यही होगा, क्योंकि वही तो है, y by x भी होगा, अब फिर उसके साथ x का रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव होगा, तो इसके अलावा और क्या हो सकता है। तो इक्वेशन 1 में dy dx का वैल्यू हम लोग बिठा देंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, देखो dy dx मतलब ये वाला v प्लस x dv dx, ठीक है। y by x माने क्या है, v प्लस tan, y by x मतलब क्या है, v, खत्म हो गया बात, ठीक है। अभी देखो v को उधर शिफ्ट करेंगे तो प्लस v और माइनस v कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बचा क्या, x dv dx is equals to tan v। बोलो यहां तक सही है, यहां तक सही है। अभी देखो क्या हुआ, तो यहां पे x dv dx हो गया is equals to tan v, ऊपर में रब कर दे, ऊपर का दे रब कर दे, आइए ना बोलो। अच्छा देखो अभी तक खत्म नहीं हुआ, अभी इंटीग्रेशन होने के बाद खत्म होगा। मैं बार बार एक चीज बोल रहा हूँ, डिफरेंशियल इक्वेशन में एंटर होने से पहले इंटीग्रेशन का जो बेसिक सब्स्टिट्यूशन का फॉर्मूला है और जो इंडिफिनिट इंटीग्रल का फॉर्मूला है उसको हमेशा याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, देखो यहाँ पे वेरिएबल सेपरेशन होगा, आदिता यहाँ पे नजर, वेरिएबल सेपरेशन होगा, तो इसको फिर से लिख लेते हैं, x dv dx इक्वल्स टू tan v, ठीक है। तो क्या होगा, देखो वेरिएबल सेपरेशन करने के बाद dv by tan v dx by x, ठीक है, अब बोथ साइड पे इंटीग्रेट इंटीग्रेट, ठीक है, क्योंकि वेरिएबल सेपरेशन हो गया। बोलो मेरे बात बोलो, आइए ना, ठीक है। तो इससे पहले देखो dv by tan v, अभी dv by tan v मतलब ये तो cot v हो गया, cot v dv dx by x, cot v का इंटीग्रेशन क्या होगा, log mod sin v, ठीक है, फॉर्मूला याद होना चाहिए, मैं बार बार बोल रहा हूँ एक चीज, log mod sin v dx by x क्या होगा, log mod x। बोलो आइए ना, समझ में आया कि नहीं, बोलो, ठीक है। अभी देखो दोनों पार्ट में लॉग है, इसका मतलब इसका इंटीग्रेशन नहीं, इंटीग्रेशन जो इंटीग्रल कांस्टेंट है अगर उसको मैं लॉग सी लिखूं तो क्या बहुत फर्क पड़ेगा। आम बोलोगे सर जितना भी सम्स करे हैं हम लोग तो वहाँ पे इंटीग्रल कांस्टेंट तो हमेशा सी दिए, अभी इस सम्स में क्यों लॉग सी दिए,
क्योंकि देखो log c खुद एक इंटीग्रल खुद एक कांस्टेंट है। तो अगर आप देख रहे हो आपके सम्स में log हटाने की एक पॉसिबिलिटी बन रहा है, ठीक है, तो इंटीग्रल कांस्टेंट को भी आप log c पकड़ लो, मतलब ये log हटाना, ठीक है, आप चाहो तो टेन सी भी लिख सकते हो, ठीक है, उससे भी आपको नंबर मिल जाएगा। लेकिन किसी किसी सेल में होता है जो चाहता है आपके कॉपी में कि वो आप लोग लॉग हटाओ, क्योंकि लॉग हटाने का यहाँ पे एक एक क्या एक एक एक, एक सिचुएशन बन रहा है, ठीक है। तो अगर लॉग हटाने की सिचुएशन बन रहा है और एक इंटीग्रल कांस्टेंट को लॉग सी पकड़ने से ये सिचुएशन सेटिस्फाइड हो रहा है तो काहे नहीं बताएंगे, बोलो, समझ पा रहे हो मेरी बात? हाँ या ना बोलो। तो हम लोग ये इंटीग्रल कांस्टेंट को हम लोग लॉग सी पकड़ लिए, क्योंकि ये भी तो एक कांस्टेंट ही है ना, हाँ, समझ रहे हो मेरी बात को? अभी इसको हम लोग क्या करेंगे, इधर लाएंगे, तो लॉग ऑफ साइन वी माइनस लॉग मॉड एक्स इक्वल्स टू लॉग सी, लॉग ए माइनस लॉग बी फॉर्मूला है, ठीक है, रब कर देते हैं ऊपर ऊपर वाले पोर्शन में, रब कर देते हैं। हाँ बोलिए, हाँ बोलिए, हाँ वो भी कर सकते हैं, एक ही बात है। देखो ये पे एक सी होगा ना, तो अगर आप यहाँ पे माइनस कर दोगे, डिविजन कर दोगे, लॉग लॉग हट जाएगा, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके तो एक सी आएगा, एक ही बात है, रब कर दे रहा हूँ ऊपर से, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ध्यान दीजिए, लॉग ऑफ मोड ऑफ साइन बी बाई एक्स इजिकल्स टू लॉग सी, देखो लॉग लॉग हट गया, ठीक है, ये लॉग हटाने की भी, लॉग हटाना भी एक आर्ट है मैथमेटिक्स में, ठीक है, ये समझना पड़ेगा आप लोगों को। तो लॉग लॉग हट गया, तो बचा क्या, मोड ऑफ साइन बी बाई एक्स इजिकल्स टू सी, मतलब मोड ऑफ साइन बी इजिकल्स टू मोड ऑफ एक्स सी या फिर एक्स, जैसे भी आप लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, मोड ऑफ एक्स, ठीक है, समझ में आया कि नहीं, समझ में आया कि नहीं, तब कर दे, नीचे का पोर्शन है, पहले ए बार। अब क्या करेंगे हम लोग, बी के जगह पे वाई बाई एक्स को सब्स्टिट्यूट कर देंगे, तो साइन वाई बाई एक्स इक्वल्स टू मॉड एक्स सी। अभी कंडीशन क्या था, कंडीशन क्या था, वाई पाई बाई टू व्हेन एक्स इक्वल्स टू वन, तो इधर के इसको हम लोग यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन कर देंगे, ठीक है, तो वाई की जगह पे पाई बाई टू एक्स इक्वल्स टू वन, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, साइन पाई बाई टू बन जाएगा, देखो साइन पाई बाई टू बाई वन, मतलब साइन पाई बाई टू एक्स की जगह पे वन, मतलब मॉड सी, ठीक है, तो साइन पाई बाई टू वन, मतलब सी इक्वल्स टू वन, सी का वैल्यू वन निकल गया, ठीक है, बोलो हाँ या नहीं। तो आप इस इक्वेशन को एक नंबर दो, एक नंबर दे दो, तो यही तो है होगा जनरल इक्वेशन, देखो यहाँ पे ध्यान दो, इक्वेशन वन ही तो है जनरल इक्वेशन, जनरल सॉल्यूशन, आई एम सॉरी, जनरल सॉल्यूशन, अभी सी का वैल्यू यहाँ पे बिठाएंगे तो बन जाएगा पर्टिकुलर सॉल्यूशन, ठीक है, जब कर दे रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, तो क्या बन जा रहा है, देखो जनरल सॉल्यूशन क्या बन जा रहा है हम लोगों का, मॉड ऑफ साइन वाई बाई एक्स इजिकल्स टू मॉड सी का वैल्यू तो वन है, मतलब मॉड एक्स, एक्स इंटू सी मॉड एक्स, तो ये जो सॉल्यूशन बन गया, ये क्या बन गया, पर्टिकुलर सॉल्यूशन ऑफ दिस क्वेश्चन रिक्वायर्ड पर्टिकुलर सॉल्यूशन, ये हो गया होमोजीनियस टाइप का पहला, समझे हो, होमोजीनियस टाइप, देखो बहुत अच्छा है, देखो यहाँ पे दूसरा जो सम्स है, पहले वाला सम्स आई थिंक समझ लिए, देखो यहाँ पे साफ पता चल रहा है, देखो ये किस टाइप का है, होमोजीनियस टाइप है, क्योंकि देखो हर एक कंकर में, हर एक जगह पे देखो वाई बाई एक्स, वाई बाई एक्स, वाई बाई एक्स, ठीक है, and this sum is very very important, ठीक है, इस टॉपिक का ये जो सम्स है बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टाइप का सम्स बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एग्जाम में बहुत पूछने वाला
बहुत इम्पोर्टेंट सम है ये, मैं बार बार बोल रहा हूँ। तो इसको क्या करेंगे पहले हम लोग, हाँ ऐसे ऐसे ही देख लेंगे ठीक है, कि फंक्शन हमेशा वाई बाई एक्स पैटर्न में ही आएगा। अगर ना भी आए आपको कोशिश करना पड़ेगा उसको वाई बाई एक्स फॉर्म में लाने के लिए, जैसे पहले जैसे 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 पहले वाले जो सम्स था हम लोग एक्स से डिविजन करके वाई बाई एक्स पैटर्न में ले आए, आइए ना बोलो वही किसी किसी होमोजीनियस पैटर्न पूरा एकदम देख के समझ आएगा, किसी को हम लोग छोटा सा कुछ कुछ कैलकुलेशन कुछ डिविजन करने के बाद वो देखने मिलेगा ठीक है। मेरे बात को समझ पा रहे हो? तो ये भी वाई बाई एक्स को भी पकड़ लो, इसको घर पे करके घर पे करना है ठीक है, इसको हम लोग मैं एक्स डब्ल्यू लिख रहा हूँ, इसको करके मैं मुझे आंसर एक्स प्लस में बता दूँगा ठीक है, इसको घर पे करना है एक्स डब्ल्यू मैं दे रहा हूँ ठीक है, ये थोड़ा लेंदी होगा, इसको घर पे करके मुझे बताइएगा आंसर ठीक है। ओके ठीक है, आज के लिए इतना ही, और जो जो बच्चे ये सब सम्स जिन लोगों को नहीं आएगा मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं इसका आंसर या इसका वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा। नेक्स्ट वीडियो में आएगा सजेशन टेस्ट के ऊपर, जो सजेशन होगा आप लोगों के स्कूल में ना तुम्हारे स्कूल टेस्ट है ठीक है, যে যে চ্যাপ্টার স্পেসিফিক কী কী চ্যাপ্টার করলে মোটামুটি টেস্টের জন্য তোমরা ট্যাকেল করতে পারবে, ফাইনালে তো আমরা পুরোটাই ট্যাকেল করে দেবো, তো তার নেক্সট ভিডিওটা আমি আসছে খুব তাড়াতাড়ি আসবে, ফলো রাখবে চ্যানেলে। ওকে চলো আজকের জন্য এই অবধি, গুড বাই, গুড মর্নিং অ্যান্ড টেক কেয়ার, বাই বাই।